So, good evening students. My next lecture in the deflection of beam, that we will here calculate the deflection in the frames. You understand that? So, जो चार पांच लेक्चर मैंने पीछे दिए थे, I think seven lectures. So, we have calculated the deflection in beams by using all the methods, that is the double integration method, Macaulay's method, movement area method, and the strain energy method, right? So, four methods we have used to calculate the deflection in beams as well as the slope in beams. Now, my today lecture is that we have to calculate the deflection in the frames. हमें हमारा जो आज का lecture है वो क्या है कि frames की deflection we have to calculate. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी मस्ट नो दैट व्हाट इज फ्रेम्स. तो फ्रेम्स क्या हैं? सो यू कैन से दैट फ्रेम्स आर द स्ट्रक्चरल मेंबर डिजाइन टू सपोर्ट द हैवी लोड्स एंड दीज मेंबर्स आर कनेक्टेड टू ईच अदर. यू अंडरस्टैंड? सो फ्रेम्स क्या है? फ्रेम्स आर द स्ट्रक्चरल मेंबर which are designed to support the heavy loads, and these members that may be 2, 3, 4 like this. So these members are connected with each other. So this is your frame. So my topic today that we have to find the deflection in the frame. You understand? We have to calculate the deflection in the frame when the load is applied. Particular load is applied on the members. जब members के ऊपर particular points के ऊपर load apply होगा, so we have to calculate the deflection. As you know that in case of beam, we have calculated the deflection as well as the slope by using the four methods. That is the double integration method, Macaulay's method, movement area method, and strain energy method. You understand that? But in case of frame, the most appropriate method that we will use here, कौन सा appropriate method होगा इसमें? इसमें जो most appropriate method हम use करेंगे वो strain energy method होगा. You understand? We can use other methods also. हम दूसरे methods भी इस्तेमाल कर सकते हैं भाई for calculating the deflection in the frames, लेकिन उसमें that you can say those methods they are somewhat tedious, right? लेकिन strain energy जो method होगा ये आपका बहुत ही easy होगा और आसान होगा. You understand this? तो ये हमारा था कि what are our frames, frame की definition क्या है, frame क्या होते हैं, frame आप कह सकते हैं they are the structural member for supporting the heavy loads, and these members are connected to each other. You understand? तो इनमें हमें आज का जो हमारा लेक्चर है वो क्या है कि हमें frames when the load is acting on particular member, तो we have to calculate the deflection in the frame. हमें क्या find out करना है कि frame में जो deflections जो होगी we have to calculate that. तो फ्रेम के बारे में मैंने आपको बताया और जो डिफ्लेक्शन हम कैलकुलेट करेंगे हियर व्हाट द मेथड वी आर यूजिंग हियर, जो हम मेथड यहां पे यूज करेंगे वो मेथड कौन सा होगा? स्टेन एनर्जी मेथड. तो जैसे मैंने बताया कि आप कोई भी मेथड करके इसका डिफ्लेक्शन को कैलकुलेट कर सकते हैं, बट द स्टेन एनर्जी मैथड दैट इज द मोस्ट अप्रोप्रिएट मैथड टू फाइंड आउट द डिफ्लेक्शन इन फ्रेम्स. यू अंडरस्टैंड? तो यू कैन से suppose इसका let us start, find the vertical deflection at point A, right? Find the vertical deflection at the end of the frame at the point A means at the end
ऑफ द, हमें क्या फाइंड आउट करना है, वर्टिकल डिफ्लेक्शन एट द एंड ऑफ द फ्रेम शोन इन द फिगर, शोन इन द फिगर एंड द फ्लेक्चुरल, फ्लेक्चुरल जो रिजिडिटी है इसकी, ऑफ द मेंबर्स इज इक्वल टू ई आई। तो जे आपका, हम इसकी प्रॉब्लम्स इसको बनाएंगे, राइट। तो जे आपका फ्रेम है, दिस इज अ फिगर ही हैज शोन हियर, दिस इज योर फ्रेम, दिस इज योर फ्रेम, राइट। दिस इज योर फ्रेम, यस। तो ये आपका फ्रेम है, दिस इज योर पॉइंट ए बी एंड सी, सो यू कैन से द this is your force W, this length is L and this is L, right? So this is the frame. We have to calculate the vertical deflection at the point A. You understand this? So jahan pe aap frame ko dekhiye, this frame consists of two members. Jahan pe kya hai? Is frame ke kitne member hain? There are two members. One member is horizontal and one member is the vertical. You understand? Each is having the length L. The member AB is having the length L, whereas the member VC, that is having the length L. And we have to calculate the vertical deflection of this point A. Hame vertical deflection is point A ki find out karni. So dekhiye, just understand this. So you can say that if you want to calculate the deflection of any point, if you want to calculate the deflection of any point, to us point ke upar hona chahiye kya hai? So you can say that in order to calculate the deflection of this point, mara jo first step hoga, wo hoga, there must be a force. There must be a force acting at that point. And the deflection of the point is in the direction of the force. You understand? जहां पे क्या होना चाहिए, जो आपने जिस पॉइंट के ऊपर अपने डिफ्लेक्शन को कैलकुलेट करना है, तो हमारा फर्स्ट स्टेप ये होगा कि उस पॉइंट के ऊपर फोर्स जो है एक्ट करनी चाहिए, और इन द डायरेक्शन ऑफ द फोर्स, जिस डायरेक्शन में आपकी फोर्स होगी उसी डायरेक्शन में आप डिफ्लेक्शन को कैलकुलेट करेंगे। यू अंडरस्टैंड दिस? सो हियर ही इज सेइंग इन द क्वेश्चन दैट वी हैव टू फाइंड द वर्टिकल डायरेक्शन। तो हमारा फर्स्ट स्टेप ये देखना है कि वेदर, अगर हमें वर्टिकल डायरेक्शन, वर्टिकल डिफ्लेक्शन हमें फाइंड आउट करना है एट द पॉइंट ए, तो हमारा जो फर्स्ट स्टेप होगा कि पॉइंट ए के ऊपर जो फोर्स हो वो क्या होनी चाहिए, वर्टिकल फोर्स शुड एक्ट ऑन दैट पॉइंट। यू अंडरस्टैंड? तो इसमें तो ऑलरेडी वर्टिकल फोर्स एक्ट कर रही है, देर इज नो पॉइंट, देर इज नो प्रॉब्लम एट ऑल। बट अगर जहां पे वर्टिकल फोर्स एक्ट नहीं कर रही होती, से जहां पे इस तरीके की हॉरिजॉन्टल फोर्स होती इस पॉइंट के ऊपर, वर्टिकल फोर्स नहीं होती, देन वी हैव टू अज्यूम द वर्टिकल फोर्स एट दैट पॉइंट, एंड दैट फोर्स यू कैन से दैट फोर्स इज कॉल्ड द डमी फोर्स। यू अंडरस्टैंड दिस? क्योंकि जो हमारा डिफ्लेक्शन का जो डेफिनेशन है कि डिफ्लेक्शन हम जब किसी पॉइंट के ऊपर एक्ट करेंगे, तो उस पॉइंट के ऊपर क्या होना चाहिए, एक फोर्स एक्ट कर होनी चाहिए,
फोर्स एक्ट करे, और जो उस फोर्स की डायरेक्शन होगी, जो डायरेक्शन ऑफ द फोर्स होगी, उसी डायरेक्शन के ऊपर आपका डिफ्लेक्शन होगा। तो जहां पे जो डिफ्लेक्शन की डायरेक्शन थी, दैट इज अ वर्टिकल डायरेक्शन, यू अंडरस्टैंड। हमें क्वेश्चन में क्या दिया है कि वी हैव टू फाइंड द वर्टिकल डायरेक्शन, तो जो डायरेक्शन है इसकी, दैट इज अ वर्टिकल डायरेक्शन। सो इट मींस दैट आवर फर्स्ट पॉइंट इज टू सी दैट वेदर द फोर्स, वर्टिकल फोर्स इज एक्टिंग एट दैट पॉइंट। यू कैन से यस, हियर द वर्टिकल फोर्स इज एक्टिंग, सो वी कैन कैलकुलेट द वर्टिकल डायरेक्शन विदाउट अज्यूमिंग द डमी फोर्स। हमें अब जहां पे डमी फोर्स को क्या है, हमें अज्यूम नहीं करना है, हमें डमी फोर्स को क्या है, हमें अज्यूम नहीं करना है, क्योंकि हमें वर्टिकल डायरेक्शन कैलकुलेट करनी थी, एंड वी आर ऑलवेज, वी आर ऑलरेडी हैविंग द वर्टिकल फोर्स हियर। फर्स्ट पॉइंट आपको समझ आ गया। फर्स्ट पॉइंट क्या है कि जब भी आप किसी स्ट्रक्चरल मेंबर्स में या फ्रेम में आपने वर्टिकल डिफ्लेक्शन, आपने कोई भी डिफ्लेक्शन फाइंड आउट करनी है, तो आपको पहले उस पॉइंट के ऊपर फोर्स होनी चाहिए। पहली बात, फोर्स शुड एक्ट एट दैट पॉइंट। और दूसरा ये है कि उसकी जो फोर्स की डायरेक्शन होगी, सपोज आई से हियर ओनली द हॉरिजॉन्टल फोर्स इज एक्टिंग, बट वी हैव टू कैलकुलेट द वर्टिकल डायरेक्शन जहां पे हॉरिजॉन्टल फोर्स एक्ट कर रही है, और हमें वर्टिकल डायरेक्शन को क्या करना है, फाइंड आउट करना है। सो इन दैट केस हमें क्या करना पड़ेगा, हमें वर्टिकल फोर्स को अज्यूम करना पड़ेगा कि वर्टिकल फोर्स, आर यू कैन से दिस इज अ वर्चुअल फोर्स, दिस इज एक्टिंग एट दिस पॉइंट ए, एंड दैट फोर्स इज कॉल्ड द डमी फोर्स। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप है कि आप जब भी फ्रेम का क्वेश्चन करें, सबसे पहले देखें कि उसने जो डिफ्लेक्शन फाइंड आउट करनी है वो वर्टिकल है या हॉरिजॉन्टल है, और जिस पॉइंट के ऊपर आपने डिफ्लेक्शन फाइंड आउट करनी है, उस पॉइंट के ऊपर आपकी जो फोर्स है, उस फोर्स वर्टिकल फोर्स है या हॉरिजॉन्टल फोर्स है। सो एज पर द डायरेक्शन ऑफ द डिफ्लेक्शन यू हैव टू अज्यूम द फोर्स, इफ दैट फोर्स इज नॉट देयर, यू अंडरस्टैंड दिस। तो ये हमारा पहला पॉइंट था। जैसे हम बीम की बात करें, बीम में सिर्फ एक मेंबर है, दैट इज द हॉरिजॉन्टल मेंबर। बीम में क्या है, जो हमारी बीम थी, देयर इज ओनली वन मेंबर। व्हाट इन केस ऑफ फ्रेम्स, देयर आर यू कैन से सेवरल नंबर ऑफ मेंबर्स, आउट ऑफ व्हिच सम मेंबर्स आर हॉरिजॉन्टल एंड सम मेंबर्स आर वर्टिकल, यू अंडरस्टैंड। तो इसमें कुछ मेंबर्स आपके हॉरिजॉन्टल हैं, कुछ मेंबर आपके वर्टिकल हैं, और हमें हर मेंबर की डिफ्लेक्शन जो है, पर्टिकुलर लोड जो एक्ट कर रहा है उसके साथ, उसकी डिफ्लेक्शन को हमें फाइंड आउट करना है, सो दैट देन वी कैन ओनली कैलकुलेट द टोटल डिफ्लेक्शन, राइट। क्योंकि हर मेंबर्स के ऊपर क्या होगा, जहां पे ये लोड आपका एक्ट कर रहा है, तो हमें इसकी ए बी की भी हमें फाइंड आउट करनी पड़ेगी डिफ्लेक्शन की वैल्यू, और इसके साथ देन वी हैव टू फाइंड आउट द बी सी की वैल्यू भी हमें फाइंड आउट करनी पड़ेगी। हमें देखना पड़ेगा कि जे लोड जो एक्ट कर रहा है, उसका जो एक्शन है वो ए बी के ऊपर क्या है, और इसी का जो एक्शन है आपका बी सी के ऊपर क्या है। तो ए जो है ए बी को डिफ्लेक्ट कर रहा है, बी सी को भी डिफ्लेक्ट कर रहा है, कितना कर रहा है, तो हमें इसका टोटल जो डिफ्लेक्शन जब हमें फाइंड आउट करनी पड़ेगी। तो इस केस में हमें क्या करना पड़ेगा, क्योंकि बेंडिंग के केस में, बीम के केस में ओनली वी एक बेंडिंग मूवमेंट इक्वेशन होती थी, तो इस केस में हमें दो बेंडिंग मूवमेंट्स इक्वेशन लेनी पड़ेगी फॉर द मेंबर ए वी एज वेल एज द फॉर द मेंबर बी सी, लेट यू अंडरस्टैंड। सो नाउ लेट अस सॉल्व द प्रॉब्लम। जहां तक आपको क्लियर हो गया कि स्ट्रक्चर ये आपका फ्रेम्स क्या है, फ्रेम्स और बीम में डिफरेंस क्या है, जो बीम की हम यू कैन से डिफ्लेक्शन और स्लो फाइंड आउट करते हैं, उसमें हम चारों मेथड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं इजीली, लेकिन जो आपका फ्रेम्स है, फ्रेम के केस में, बाकी पहले बात है फ्रेम्स क्या है भाई, फ्रेम्स आपके स्ट्रक्चरल मेंबर्स हैं विच आर कनेक्टेड टुगेदर एंड दे आर डिजाइंड टू सपोर्ट द हैवी लोड्स, यू कैन से। तो
ये आपका ब्रीफ इस क्वेश्चन के बारे में मैंने आपको बताया कि आपका फर्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, जिस पॉइंट के ऊपर आपने फाइंड आउट करना है, डिफ्लेक्शन फाइंड आउट करना है फ्रेम्स का, जिस पॉइंट के ऊपर करना है वहां पे वो एक फोर्स जो है, देयर मस्ट बी अ फोर्स दैट शुड एक्ट एट दैट पॉइंट, और फोर्स की जो डायरेक्शन है दैट विल गिव द डायरेक्शन ऑफ द डिफ्लेक्शन, यू अंडरस्टैंड। अगर आपको वर्टिकल डिफ्लेक्शन फाइंड आउट करना तो वर्टिकल फोर्स एक्ट करेगी, अगर आपको हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन फाइंड आउट करना तो हॉरिजॉन्टल फोर्स एक्ट करेगी, यू अंडरस्टैंड। सो नाउ लेट अस कैलकुलेट द डिफ्लेक्शन ऑफ द पॉइंट ए। अब हमें क्या इसको फाइंड आउट करना है, इसमें डिफ्लेक्शन ऑफ पॉइंट ए, सो वी हैव टू फाइंड आउट द डिफ्लेक्शन ऑफ पॉइंट ए, यू अंडरस्टैंड। सो डिफ्लेक्शन, वी हैव टू कैलकुलेट द डिफ्लेक्शन, जस्ट सी दैट हाउ वी विल सॉल्व द प्रॉब्लम। हमें क्या करना पड़ेगा, वी हैव टू फाइंड द बेंडिंग मोमेंट इक्वेशंस ऑफ ए बी एंड बी सी। हमें इसकी दो बेंडिंग मोमेंट इक्वेशंस ए बी की और बी सी की हमें फाइंड आउट करने पड़ेगी। नो लेट अस अंडरस्टैंड द कंसेप्ट। अब हम इसका कंसेप्ट पहले समझेंगे, उसके बाद इट इज वेरी इजी टू मेक द प्रॉब्लम। देखिए, लेट द फोर्स इज एक्टिंग एट दिस पॉइंट डब्ल्यू, सो इस पॉइंट के ऊपर आपका फोर्स एक्ट करता है। जब ये फोर्स इस पॉइंट के ऊपर एक्ट करेगा तो ये जो आपकी बीम है ए बी दैट विल बेंड लाइक दिस, राइट, दैट विल बेंड लाइक दिस। तो ये बीम आपकी ये बेंड करेगी और ये पॉइंट ए जो है वो पॉइंट ए जहां से जहां तक आ जाएगा, ये अब इसकी वर्टिकल डिफ्लेक्शन होगी पॉइंट ए की। जब व्हेन द फोर्स इज एक्टिंग एट पॉइंट ए एंड ओनली आई एम जस्ट कंसिडरिंग द बीम ए बी और मेंबर ए बी, आई एम जस्ट कंसिडरिंग द मेंबर ए बी, सो ड्यू टू दिस फोर्स क्या होगा, द बीम विल एंड बेंड लाइक दिस एंड द पॉइंट ए फ्रॉम हियर this point will come at this point, this is the deflection, you can say deflection of the point A due to the bending of AB, you understand। ab kya hoga, ab you forget about this, ab isko bhul jaiye, AB ko bhul jaiye, to ye jo load hai this end is fixed here, JB end aapka ye is point BC member ki baat karunga main, so load is acting here, मेंबर बी सी इज फिक्स्ड एट द पॉइंट सी। तो क्या होगा, ये जो आपका मेंबर होगा ये भी आपका इस पॉइंट से इस तरीके से क्या होगा, ये बेंड होगा, जहां से ये बेंड होगा इस तरीके से, यू अंडरस्टैंड, इट विल बेंड लाइक दिस ड्यू टू द लोड डब्ल्यू। जब ये मेंबर इस तरीके से बेंड होगा तो क्या होगा, ये जो पॉइंट ए जहां का बेंडिंग था, सपोज पॉइंट दिस पॉइंट ए डैश, तो ये भी जब बेंड होगा तो ये पॉइंट जहां पे आ जाएगा, यू अंडरस्टैंड दिस, ये पॉइंट जहां पे आ जाएगा, सो यू कैन से दिस पॉइंट विल कम टू दिस पॉइंट, जहां पे आ जाएगा, क्योंकि द डिफ्लेक्शन ऑफ द पॉइंट ए ड्यू टू द बेंडिंग ऑफ द मेंबर ए बी एंड मोर ओवर इट विल फर्दर डिफ्लेक्ट, और यू कैन से देयर विल बी अ फर्दर डिफ्लेक्शन ड्यू टू द बेंडिंग of this member VC, you understand this? तो आप कह सकते हैं कि ये जो आपका deflection of this point A होगा, this is due to the bending of the member AV plus bending of the member BC. You understand this point? तो हमारी जो deflection होगी वो क्या होगी, AV की bending के कारण, जब ये force जहां पे act करेगा, और जो deflection आपकी point ये जो मेंबर वीसी की होगी, क्योंकि सी इसका एंड फिक्स है और जहां पे लोड होगा, यू फॉरगेट दिस, तो जे जो है ये बीसी भी आपका इस तरीके से डिफ्लेक्ट होगा, जब ये बीसी इस तरीके से डिफ्लेक्ट होगा तो ये पॉइंट और इसका नीचे जाएगा। तो आप कह सकते हैं डिफ्लेक्शन
at पॉइंट ए आर ऑफ पॉइंट ए कैसा होगा, ड्यू टू द बेंडिंग, ड्यू टू द बेंडिंग ऑफ ए वी, ड्यू टू द बेंडिंग ऑफ ए वी प्लस ड्यू टू द बेंडिंग of BC. This is clear to you. जो deflection होगी point A की, this is due to the bending of AB, जहां पे force act करती है, bending of AB, and J जो आपका member होगा BC, because C is fixed here, due to the bending of BC, तो J आपकी जो total deflection होगी point A के ऊपर, ये total deflection जो आपकी point A के ऊपर होगी, this is clear J होगा, right? तो इसका मतलब है कि हमें bending AB के कारण भी deflection point A की मिलेगी, और जो bending of BC member है उसके कारण भी इसकी हमें deflection मिलेगी. तो इसका मतलब है पहले हम AB की डिफ्लेक्शन को फाइंड आउट करेंगे, ठीक है, AB के ऊपर कितना है, और फिर हम BC के ऊपर फाइंड आउट करेंगे कितना है. तो फर्स्ट क्या करें हम, so we have to find the bending moment equations of AB and BC. तो पहला केस हम AB कर लेते हैं, केस फर्स्ट हमारा क्या है, bending moment equation of AB, right? तो इसमें ट्रैक कर लेते हैं, जे आपका सपोज करो जे था, राइट, एंड दिस इज द पॉइंट, the load W is acting here. So, हम इसकी bending moment equation लेंगे, right? So, bending moment equation लेने के लिए क्या करेंगे? We will take the section, suppose section from A, I will take the section from A. You understand? So, section from A लेंगे, तो इसका जो total length है, this is आपका ना कितना बताया, ये L है और ये L है. तो section A लेंगे, तो जिसका जो लेंथ आपका डिस्टेंस है फ्रॉम द पॉइंट ए, सो यू कैन से द पॉइंट ए से जो इसका डिस्टेंस है, दिस इज एक्स. यू अंडरस्टैंड? सो बेंडिंग मूवमेंट इन ए बी, राइट? तो ये आपका एम ए बी क्या आएगा, बेंडिंग मूवमेंट इन ए बी, तो एम ए बी दिस इज इक्वल टू W is the perpendicular load, and this is, we are taking this at this section up to X. So this is aapka W into X. You understand? W into X. This is the bending moment equation. Or agar main aapka do M del MR del W karun, so this is equal to X. You understand? Del M by del W, this is equal to X. You understand this? तो अगर मैं इसकी बात करूं deflection की, due to this A, अगर मैं deflection की, इसको बाद में निकालेंगे, first we will write down the equation this. So this is your case one. ये आप equations को note कर लीजिए. Movement इसका क्या होगा, W into X. Del M by W means partial derivative of M with respect to W. This is equal to X.
और आपको पता है जो डिफ्लेक्शन का फार्मूला है इन द स्ट्रेन एनर्जी, ये क्या होगा, एम डो एम अपॉन डो डब्ल्यू इंटू डी एक्स डिवाइडेड बाई ई आई. यू अंडरस्टैंड, दिस इज द फार्मूला ऑफ द डिफ्लेक्शन इन केस ऑफ स्ट्रेन एनर्जी मेथड. तो एम मैंने निकाल लिया, इक्वेशन एम की आ गई मेरे पास, डो एम बाई डब्ल्यू की आ गई, और मैं इसका ड्यू टू द बीम ए वी, ड्यू टू द बेंडिंग ऑफ द बीम ए वी, आई कैन कैलकुलेट द डिफ्लेक्शन एट द पॉइंट ए. यू अंडरस्टैंड दिस. तो जहां तक क्लियर है, अब आगे इसको देखिए. अब मैं बी सी की बात करता हूं, जहां तक आप नोट कर लीजिए, यू जस्ट नोट अप टू दिस पॉइंट, एम ए वी डब्ल्यू इंटू एक्स डो एम बाई डब्ल्यू दिस इज इक्वल टू एक्स. यू अंडरस्टैंड. तो इसको मिटा देते हैं. नाउ कम टू द केस सेकंड. अब मैं जैसे मैंने आपको बताया कि जो टोटल डिफ्लेक्शन इस पॉइंट की होगी वो ड्यू टू द बेंडिंग ऑफ ए वी एंड ड्यू टू द बेंडिंग ऑफ बी सी. नाउ आई विल टेक द बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन इन बी सी. तो बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन इन बी सी. देखिए, बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन हमें बीसी में फाइंड आउट करनी है. यू अंडरस्टैंड, यू फॉरगेट अबाउट दिस मेंबर ए वी. नाउ अब इस ए वी मेंबर के बारे में यू फॉरगेट, अब भूल जाइए. नाउ यू कंसंट्रेट योर सेल्फ ऑन द मेंबर बीसी. तो आप कह सकते हैं ये आपका मेंबर है बीसी. यू अंडरस्टैंड, दिस इज योर मेंबर बीसी. इसको ध्यान से समझिएगा, दिस पॉइंट इज बी एंड दिस पॉइंट इज सी. यू अंडरस्टैंड. तो जहां पे जो लोड था वो इस पॉइंट के ऊपर एक्ट कर रहा था एट पॉइंट ए. ये आपका पॉइंट ए था और इसके ऊपर लोड क्या था, डब्ल्यू. और जो जहां से जहां तक जो इसका डिस्टेंस था वो क्या था, एल. यू अंडरस्टैंड दिस. Load acting at this point W and this is at the distance V. अब हमें find out क्या करना है, we have to find the bending moment equation of this BC. BC की bending moment equation सबसे पहला step जो है कि bending moment equation of BC we have to find out. अब देखिए, इसकी मुझे bending moment equation find out करनी है, means हमें इसकी भी तो deflection निकालनी है. तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो आपका लोड W है, राइट, बिकॉज दिस लोड इज एक्टिंग एट दिस पॉइंट एंड वी हैव टू, हमें क्या करना है, इस पॉइंट से इस पॉइंट के ऊपर इस लोड को क्या करना है, ट्रांसफर करेंगे. जब मैं ये लोड आपका इस तरीके से एक्ट कर, जब मैं इस पॉइंट के ऊपर इस लोड को एक्ट करूंगा, ये लोड आएगा W जहां पे, राइट, एक लोड आएगा. और दूसरा क्या होगा, एक कपल फॉर्म होगा जस्ट लाइक दिस, राइट. और कपल कितना होगा, W इंटू एल. जो कपल फॉर्म होगा दैट इज W इंटू एल. यू अंडरस्टैंड दिस. जो आपका कपल फॉर्म होगा, इफ आई विल ट्रांसफर द लोड फ्रॉम हियर, बिकॉज द लोड इज एक्टिंग एट दिस पॉइंट एंड आई हैव टू ट्रांसफर द लोड फ्रॉम दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट. सो इन दिस केस क्या होगा, व्हेन आई विल ट्रांसफर द लोड, एक फोर्स W विल एक्ट लाइक दिस इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन. और ये साथ में क्या होगा, कपल फॉर्म होगा, जहां पे जो कपल होगा वो क्या होगा, W इंटू एल, बिकॉज एल इज द डिस्टेंस फ्रॉम हेयर टू हेयर एंड द कपल विल फॉर्म W इंटू एल. यू अंडरस्टैंड, दिस इज योर पॉइंट बी. नाउ नेक्स्ट पॉइंट इज, नाउ वी हैव टू राइट द बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन. We can write the bending moment equation from this side, from the point V, and we can also write the bending moment equation from the point C. हम दोनों साइड से bending moment equation लिख सकते हैं. If I have to write the bending moment equation from the point B, then I have to take the section
from the point B at the distance x. And if I have to write the bending moment equation, then I have to take the section from the point C at the distance x. You understand this point? Now just understand. If I have to write the bending moment equation from the point C, so it means that I have to calculate the reactions at this point also. जहां पे क्या होगा रिएक्शंस आपको मिलेंगे और जे हमें रिएक्शंस जहां पे कैलकुलेट करना पड़ेंगे देन ओनली वी कैन कैलकुलेट द बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन फ्रॉम द पॉइंट सी. यू अंडरस्टैंड? तो जहां पे रिएक्शंस फाइंड आउट करने के लिए दैट इज समवट टीडियस. सो इट्स बेटर, यू कैन से इट्स बेटर दैट आई विल कंसिडर द बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन from this point D, from point this B. मैं ये B से इसकी bending moment equation लूंगा. You understand? अगर B से मैं bending moment equation लूंगा, देखिए तो ये आपका जहां से लेके जहां तक जो डिस्टेंस है, this is your distance x. तो पहले first of all we will discuss about the load W. Just see, first you forget about the moment. ये लोड W देखिए, लोड W दैट इज एक्टिंग अलोंग द, यू कैन से अलोंग द वर्टिकल एक्सिस ऑफ द BC. लोड जो W है ये इस तरीके से एक्ट कर रहा है. सो यू कैन से क्या होगा, दिस इज द एक्चुअल फोर्स. लोड W इज द एक्चुअल फोर्स दैट इज एक्टिंग एट द पॉइंट एट दिस मेंबर BC. W क्या है? एक्चुअल फोर्स है जो कि BC के ऊपर एक्ट करेगी. जस्ट अंडरस्टैंड दिस कंसेप्ट. तो ये जो लोड W होगा, टेल मी, क्या ये बेंडिंग मोमेंट इसके कारण जो है वो आपकी जो बीम है क्या बेंड होगी? नो, ये बिकॉज दिस लोड W इज एक्टिंग अलोंग द एक्सिस ऑफ दिस वर्टिकल एक्सिस के ऊपर एक्ट कर रहा है, तो इसके कारण तो आपका बेंडिंग नहीं होगा. बट इसके कारण आपका क्या होगा? यू विल गेट द एक्शियल कंप्रेशन. हियर क्या होगा आपका एक्शियल कंप्रेशन? आपको जहां पे मिलेगा, जैसे ये पॉइंट बी है, तो ये आपका एक्शियल कंप्रेशन आपको मिलेगा. मैं कहता हूं ये पॉइंट बी आपका जहां से जहां पे आ जाएगा, एक्शियल कंप्रेशन है इस पॉइंट के ऊपर आएगा. जब पॉइंट बी आपका जहां से लेके जहां तक मैं कहता हूं इस पॉइंट के ऊपर आएगा बी डैश ड्यू टू द एक्शियल कंप्रेशन ऑफ दिस लोड डब्ल्यू. Because this load will not give you the bending, but it will compress this member, say up to this point B dash. और जब ये member जहां से जहां तक compress होगा, तो इसका मतलब same equal distance के ऊपर ये जो point A है, ये A dash भी आपका क्या होगा? जहां पे actual compression होगी, और ये जो point A है, वो जहां से इस point के ऊपर चला जाएगा up to A dash. You understand? तो ये जो आपका लोड है इसके कारण क्या होगा? बेंडिंग नहीं होगी, बट क्या होगा? एक्चुअल कंप्रेशन होगी. दिस इज द, सो यू कैन गेट द एक्चुअल कंप्रेशन फ्रॉम हियर. तो दिस इज ओवर नो. अब आ जाइए बात मूवमेंट की. ये आपका जो मूवमेंट है, कौन सा मूवमेंट है आपका? W into L. अब ये जो W into L मूवमेंट है, ये आपको क्या करेगा? ये बीम को, ये जो मेंबर है आपका वर्टिकल मेंबर है, इसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन के ऊपर रोटेट करेगा. तो इसके कारण क्या होगा? इसके कारण क्या होगा? यू विल गेट द डिफ्लेक्शन. इसके कारण भी डिफ्लेक्शन होगा. जैसे मैंने आपको पहले ही बता चुका हूं कि जो जो आपको डिफ्लेक्शन मिलेगी इस फ्रेम में पॉइंट ए के ऊपर, जो आपने डिफ्लेक्शन फाइंड आउट करनी है, वो आपको डिफ्लेक्शन ड्यू टू द बेंडिंग ऑफ द मेंबर ए बी एज वेल एज ड्यू टू द बेंडिंग ऑफ द मेंबर बी सी. यू अंडरस्टैंड दिस? जहां तक आपको क्लियर है? अच्छा देखिए, तो ये लोड हमने जहां पे डब्ल्यू किया, तो आपका जो क्या मिलेगा, जहां पे जो एक एक्चुअल कंप्रेशन आपको मिलेगा, राइट? तो वो एक्चुअल कंप्रेशन आपका क्या होगा? पी इंटू एल अपॉन ए, यही होता है आपका डिफॉर्मेशन और कंप्रेशन. मीन्स एक आप ये मिलेगा आपको W इंटू एल अपॉन ए इंटू ई. पी इज W आई एम टेकिंग हियर. सो दिस इज द एक्चुअल कंप्रेशन यू विल गेट, राइट?
So that can be added, but its value is so small, its value is very, very small. So we always neglect the value of the actual compression. हम इसकी value को क्या करते हैं? Ignore कर देंगे equation में, neglect कर देंगे, because we don't want to make it complicated. You understand? So J आपको actual compression आपको जहां पे मिलेगा. You understand? Now come to this point. अब bending moment equation क्या होगी? मैं इस point B से इसका bending moment find out करूंगा, right? तो जो बेंडिंग मोमेंट आपका इस पॉइंट के ऊपर होगा वही जहां पे होगा वही जहां पे होगा, क्योंकि बेंडिंग मोमेंट तो दैट इज सेम, वो हर पॉइंट के ऊपर आपका क्या होगा, सेम होगा. तो जहां पे जो आपका बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन बनेगी वो क्या आपकी बनेगी, एम बी सी दिस इज इक्वल टू डब्ल्यू इन टू एल, एम बी सी दैट इज डब्ल्यू इन टू एल, दिस इज द मोमेंट जो मैंने ट्रांसफर करके आपको बताया था. And therefore, dou m upon dou w, partial derivative with respect to w, this is equal to L. You understand? So this you will get here. This you will get here. You understand? अब जो total deflection हमारी इस point के ऊपर होगी, so by A की जो deflection की बात करूं मैं, ये होगी deflection of AV due to the load W plus deflection of VC, right? तो हमारी जो deflection of AV थी वो क्या थी, देखिए deflection of AV की बात करूं मैं तो आप ऐसे अगर लिखिए जहां पे by AV डिफ्लेक्शन ऑफ ए बी, तो क्या था इसका इक्वेशन, इंटीग्रेशन ऑफ एम डो एम अपॉन डो डब्ल्यू इंटू डी एक्स अपॉन ई आई, और जो लिमिट होगी यहां से ए बी का, इफ दिस इज एक्स हम इस साइड से ले रहे हैं, दिस इज जीरो, एक्स इज जीरो एंड हेयर एक्स इज एल, जहां से लेके जहां तक कितना टोटल लेंथ है एल, तो इसका लिमिट आएगा जीरो से एल, यू अंडरस्टैंड, प्लस प्लस जे भी आपका जहां से ले रहे हैं दिस इज आपका जीरो से एल होगा, जीरो से एल एंड सेम यहां पे एम डो एम अपॉन डो डब्ल्यू इंटू डी एक्स अपॉन ई आई, you understand, right? आप देखिए इसकी वैल्यू पुट करते हैं, हम इसको मिटा देंगे ऊपर, so therefore by a total deflection of the point A कितना होगा, m क्या था यहां पे अगर आप देखें वो लिखा था इसका जा गया जीरो से l, m था आपका w इंटू एक्स एंड डो m बाई डब्ल्यू क्या था, दिस इज x, राइट, दिस इज डी एक्स अपॉन ई आई, राइट, दिस इज फॉर द बीम ए बी, यू अंडरस्टैंड, प्लस जीरो से एल, एम क्या था इस केस में, दिस इज डब्ल्यू टू एल, व्हाट इज डो एम बाई डब्ल्यू, दिस इज इक्वल टू एल, दिस इज इक्वल टू डी एक्स अपॉन ई आई, बिकॉज द फ्लेक्चुरल रिजिडिटी दिस इज गिवन एज कॉन्स्टेंट, फ्लेक्चुरल रिजिडिटी क्या है आपकी, दिस इज गिवन एज कॉन्स्टेंट, इसकी वैल्यू जो है वो आपकी क्या है, कॉन्स्टेंट. सो सो देखिए नाउ अब क्या है इसका कर लीजिए आप, तो बाई ए दिस इज आप चलो स्टेप कर लेते हैं, डब्ल्यू इन टू एक्स क्यू
पॉइंट थ्री ई आई इंटीग्रेट कर लिया इसको जीरो से एल प्लस ये सारा कांस्टेंट है, ये सारा कांस्टेंट है तो ये डब्ल्यू एल स्क्वायर अपॉन ई आई आपका जो वायर आएगा इंटीग्रेशन के और ये क्या होगा इनटू एक्स जीरो से एल। यू अंडरस्टैंड? आप ये लिमिट इसमें सब्स्टिट्यूट करें देयरफॉर वाई ए अपर लिमिट दिस इज डब्ल्यू एल क्यूब अपॉन थ्री ई आई प्लस डब्ल्यू एल क्यू ये एक्स है जहां पे पुट करें एल क्यू अपॉन ई आई राइट एंड दिस इज इक्वल टू थ्री ई आई जो है एलसीएम ले लें आप डब्ल्यू एल क्यू प्लस थ्री डब्ल्यू एल क्यू दिस इज फोर डब्ल्यू एल क्यू अपॉन थ्री ई आई एंड दिस इज योर बाई ए ये आपका बाई ए होगा। दिस इज द टोटल डिफ्लेक्शन एट पॉइंट ए। और अगर आपको सपोज जैसे मैंने कहा था एक्चुअल कंप्रेशन भी आपको मिलेगा तो अगर आपको एक्चुअल कंप्रेशन मिलता है तो हमें इस तरीके से हम लिखते हैं इसको W इंटू एल अपॉन ए ई इसको हम ऐड करेंगे। कंप्रेशन डजंट मींस के कंप्रेशन है तो जहां पे मैथमेटिकली नेगेटिव लेना पड़ेगा बिकॉज हियर हम ऐड करेंगे इसको जस्ट लाइक दिस W इंटू एल डिवाइडेड बाई ए ई बट एज आई टोल्ड यू कि दिस कंप्रेशन और एक्सपेंशन जो भी होगा इस टर्म को मोस्टली हम क्या करते हैं इग्नोर करते हैं नेग्लेक्ट करते हैं वी डोंट टेक इट बिकॉज दिस टर्म यू कैन से आर इट्स जो भी कंप्रेशन या टेंशन होगी एज कंपेयर टू द बेंडिंग दिस इज वेरी वेरी स्मॉल सो वी डोंट टेक इट राइट वी इग्नोर दिस। तो जे आपका टोटल जो आपकी थी टोटल डिफ्लेक्शन ऑफ द पॉइंट ए तो ये आपका कैलकुलेट हो गया। यू अंडरस्टैंड दिस? ये आपको सारा कंसेप्ट इसको क्लियर हो गया। देखिए कंसेप्ट क्या था, दिस इज टू मेंबर फ्रेम, वन मेंबर इज हॉरिजॉन्टल एंड द सेकंड मेंबर इज वर्टिकल एंड द लोड डब्ल्यू इज एक्टिंग हियर एट दिस पॉइंट ए। सो वी हैव टू फाइंड द डिफ्लेक्शन ऑफ डिफ्लेक्शन एट द पॉइंट ए। हमें वी हैव टू फाइंड द डिफ्लेक्शन एट द पॉइंट ए। यू अंडरस्टैंड? हमें इस पॉइंट ए के ऊपर डिफ्लेक्शन फाइंड आउट करनी है। अब देखिए जब ये लोड जहां पे एक्ट करेगा तो हमें क्या करेंगे डिफ्लेक्शन एट द पॉइंट ए हमें जो मिलेगी दैट इज ड्यू टू द बेंडिंग ऑफ द बीम ए बेंडिंग ऑफ द मेंबर ए बी एज वेल एज द बेंडिंग ऑफ द मेंबर बी सी राइट। ये दोनों मेंबर्स के बेंडिंग के कारण जो है हमें मिलेगा राइट। तो इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा कि पहले हम इसको कंसिडर करेंगे ओनली वन मेंबर हॉरिजॉन्टल दैट इज ए बी जहां की बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन लिखेंगे और उसके बाद जो हमारा एम की वैल्यू आएगी वहां से हम डेल एम बाई डेल डब्ल्यू निकालेंगे और जो आपका स्ट्रेन एनर्जी का फॉर्मूला है दैट वी विल पुट इन दैट हेयर एंड वी विल टेक द लिमिट बिकॉज हेयर द लिमिट इज जीरो एंड द मैक्सिमम लिमिट इज एल हेयर। तो जी हम इस पॉइंट की निकालेंगे। नाउ कम टू दिस पॉइंट। अब इसकी निकालने के लिए जैसे आपको बताया मैंने इस मेंबर की निकाली तो वी मस्ट हैव द फोर्स हेयर। हमें जहां पे फोर्स चाहिए एट द पॉइंट बी बिकॉज वी आर कैलकुलेटिंग द डिफ्लेक्शन ऑफ द मेंबर बी सी। तो जहां से भी आप कर सकते हैं जहां पे फोर्स चाहिए तो आप ये कैलकुलेट रिएक्शंस कर ले सी की तो जहां से भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं। अब जहां से करने के लिए क्या किया मैंने बिकॉज द लोड इज एक्टिंग एट दिस पॉइंट एट द डिस्टेंस एल फ्रॉम हेयर सो आई हैव जस्ट ट्रांसफर द लोड फ्रॉम हेयर टू हेयर। तो जब आप लोड को आप ट्रांसफर करेंगे तो एक तो लोड आपका डब्ल्यू इस तरीके से ट्रांसफर होगा इस पॉइंट के ऊपर और साथ में आपका क्या होगा एक मूवमेंट क्रिएट होगा इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन। ये जो लोड डब्ल्यू होगा दैट विल गिव द एक्चुअल कंप्रेशन इन द मेंबर वी सी। इसके कारण हमें क्या मिलेगा एक्चुअल कंप्रेशन मिलेगा बिकॉज दिस लोड इज एक्टिंग अबाउट द एक्सिस ऑफ दिस बी सी। जो वर्टिकल लोड है इसके ऊपर इस तरीके से एक्ट करेगा
तो ये क्या होगा, इसको हम इसका हमें एक्चुअल कंप्रेशन मिलेगा, जिसको हम मोस्टली क्या करते हैं, इग्नोर करते हैं, वी डोंट टेक द वैल्यू ऑफ द एक्चुअल कंप्रेशन हियर। एंड साथ में हमें जो कपल मिलेगा, ड्यू टू दिस कपल वी विल गेट द बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन, और जो कपल की वैल्यू होगी बिकॉज द लोड डब्ल्यू इज एक्टिंग हियर, दिस इज एट द डिस्टेंस एल, तो जो हमें कपल मिलेगा डब्ल्यू इंटू एल, इस पॉइंट के ऊपर हमें जो कपल मिलेगा दैट इज डब्ल्यू इंटू एल, यू अंडरस्टैंड दिस। तो इस तरीके से हमें कपल मिलेगा, ये मिलेगा, और उसके बाद आप क्या करें, दोनों का डिफ्लेक्शन फाइंड आउट करें बाय यूजिंग द स्ट्रेन एनर्जी मेथड, बाय यूजिंग दैट फार्मूला, दैट इज m into dou m by w into dx divided by ei. This you have to keep in your mind every time. Here this is the formula of the strain energy, and by putting the value of the bending moment equation, this is dou m by w, this is bending moment equation, this is dou m by w, and then you solve it and you will get the problem. You understand? So this is for two members. Now I will just take the three members. Agar teen member ho, then how we will calculate it, just understand. So this is my second question. You can say I have taken here the three members. So one member is here from A to B, second member is BC horizontal, and third member that is also vertical, but this is fixed at the point D. We have to calculate the horizontal deflection, but we have to calculate the horizontal deflection. And here you have seen, जैसे मैंने आपको बताया कि if you have to calculate any deflection at the point, whether it is horizontal or whether it is vertical, first you have to see that at that point the force, what type of the force is acting, whether it is horizontal force are the vertical force, right? So here we have to find the horizontal deflection. So pehle I have to see ki jahan pe force kaun si kis direction mein act kar rahi hai. So you have seen here there is already the horizontal force W which is acting at this point A, because we have to find the horizontal deflection at point A. So ye dono cheeze aapas mein mel kha gaya, kyunki hame horizontal deflection find out karni hai, aur jo hamari force jo is point ke upar act karti hai, that is also the horizontal force. So there is no need to take the dummy force here. So hamara first step is over, jo humne jahan se question se check kiya ki kya hame dummy force lene ki zarurat hai is point ke upar, wo nahi hai, because we are calculating the horizontal deflection here, and the force which is acting at this point that is also horizontal, right? Agar is point ke upar suppose vertical force hota and we have to calculate the horizontal deflection, जैसे ये हॉरिजॉन्टल फोर्स जहां पे एक्ट करता है, एंड इफ यू हैव टू कैलकुलेट द वर्टिकल डिफ्लेक्शन एट दिस पॉइंट, देन वी हैव टू अज्यूम द डमी फोर्स, वर्टिकल डमी फोर्स हियर। बट ये जो पहला स्टेप है, दिस इज क्लियरली अंडरस्टूड दैट हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन वी हैव टू फाइंड एंड द हॉरिजॉन्टल फोर्स इज एक्टिंग एट दिस पॉइंट ए। तो जो हमारा जो डिफ्लेक्शन एट दिस पॉइंट ए होगा, तो आप कह सकते हैं डिफ्लेक्शन एट ए, डिफ्लेक्शन एट ए दिस इज ड्यू टू द बेंडिंग, ड्यू टू द बेंडिंग ऑफ ए वी प्लस ड्यू टू द bending of BC plus due to the bending of CD plus due to the bending of CD. तो ये तीनों के bending के कारण जो bending AB का होगा, bending CV का एंड BC का, और बेंडिंग CD का, इसकी बेंडिंग के कारण हमें मिलेगा। इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें इसकी तीनों की बेंडिंग मोमेंट इक्वेशंस वी हैव टू फाइंड आउट। सो वी हैव टू फाइंड आउट द बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन ऑफ AV,
we have to find out the bending moment equation of BC, and we have to find out the bending moment equation of CD. So this is our second step, कि हमारे जो जो तीन members हैं, इन तीनों members के ऊपर हमें bending moment equations we have to find out. You understand? तो अगर मैं bending moment equation AB की बात करूं, तो AB की बात करूं, तो मैं from A, I will take a section at a distance x from here. This is your section I am taking here. At a distance, जहां से लेके जहां तक जो इसका डिस्टेंस है, this is x, right? इसका जो डिस्टेंस इस पॉइंट से इस पॉइंट तक कितना है, x है. तो आप लिख सकते हैं पहला पॉइंट, बेंडिंग मोमेंट ऑफ AV. क्या आएगा यहां पे, W is the vertical load and this is the distance x. So bending moment of AV, this is very simple, W into x, right? This is your M, है ना? तो जी आपकी M की वैल्यू आई, यहां पे ऐसे M लिख लो, M, this is W into x. तो जहां पे डो M अपॉन डो W क्या होगा, this is x. तो ये तो पहला केस हो गया AV का, इसे आप याद रखो, नोट कर लीजिए, राइट? सो डो एम बाई डो डब्ल्यू, दिस इज एक्स. नाउ सेकंड वी हैव टू फाइंड आउट बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन ऑफ बीसी. सो बेंडिंग मोमेंट ऑफ बीसी वी हैव टू फाइंड आउट, हमें इसको फाइंड आउट करना है. अब देखिए, हमें बेंडिंग मोमेंट ऑफ बीसी, दिस इज योर बीसी, हमें ये फाइंड आउट करना है. तो क्या करेंगे हम, हाउ वी विल फाइंड आउट, जे जो आपका हॉरिजॉन्टल लोड है, राइट, वी विल ट्रांसफर द लोड फ्रॉम हेयर टू हेयर, फ्रॉम दिस पॉइंट ए टू द पॉइंट बी, वी विल ट्रांसफर द लोड फ्रॉम दिस पॉइंट ए टू बी. तो अगर हम जब ए से बी तक इस लोड को ट्रांसफर करेंगे, सो ईच लेंथ, मैंने इसका दिया नहीं, यस, जो आपकी इसकी लेंथ है, दिस इज एल, ए बी की एल है, दिस इज एल, दिस इज एल, राइट. तो हम इसको ट्रांसफर करेंगे, तो जब आप ट्रांसफर करेंगे तो क्या होगा, क्या होगा, एक आपका फोर्स, एक आपका फोर्स, ये आपका फोर्स डब्ल्यू आएगा, राइट, यू हैव ट्रांसफर दिस, और एक आपका जहां पे क्या होगा, मूवमेंट क्रिएट होगा, और दूसरा क्या होगा आपका, मूवमेंट आपका क्रिएट होगा. सो दिस ये फोर्स इस तरीके से लग रही है, तो जो आपका मूवमेंट होगा इस पॉइंट के ऊपर, ये आपका मूवमेंट क्रिएट होगा, राइट, एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट होगा. इस पॉइंट को मैं बी लिख देता हूं, सो दिस पॉइंट इज बी. तो ये आपका एक डब्ल्यू आपको मिलेगा, और एक आपको पॉइंट बी के ऊपर क्या मिलेगा, मूवमेंट मिलेगा एम, दिस इज इक्वल टू डब्ल्यू इंटू एल, राइट, एम की वैल्यू क्या होगी, डब्ल्यू इंटू एल, सो यू विल गेट एम फ्रॉम हियर. अब देखिए, हमें बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन इस मेंबर बी सी की लिखनी है, यू अंडरस्टैंड. अब इसको थोड़ा ध्यान से समझिए, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट टू अंडरस्टैंड. सो यू फॉरगेट अबाउट दिस एवी, आप इसको एवी को आप भूल जाइए, यू फॉरगेट अबाउट एवी, यू जस्ट थिंक अबाउट दिस बी सी, मीन्स आप सिर्फ इस बी सी को सोचिए, इसके बारे में देखिए. आइदर यू कैन राइट द बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन फ्रॉम दिस साइड, फ्रॉम आर यू कैन से राइट साइड, आर यू कैन से फ्रॉम द लेफ्ट साइड. जो बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन है, आप इस पॉइंट बी की तरफ से भी लिख सकते हैं, एंड यू कैन राइट द बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन फ्रॉम द पॉइंट सी, यू अंडरस्टैंड दिस, आप पॉइंट सी की तरफ से भी बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन लिख सकते हैं. सो दिस आई वॉज टेलिंग यू, आइदर यू टेक द बेंडिंग मोमेंट फ्रॉम द पॉइंट बी, एंड ऑल्सो यू कैन टेक द बेंडिंग मोमेंट फ्रॉम द पॉइंट सी. बी सी के ऊपर हमें बेंडिंग मोमेंट लेने के लिए बी से भी हम लिख सकते हैं,
यू कैन से राइट साइड से भी ले सकते हैं एंड लेफ्ट साइड से भी वी कैन टेक इट. सपोज इफ आई विल टेक इट फ्रॉम द लेफ्ट साइड फ्रॉम द पॉइंट बी, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, जो सेक्शन होगा मुझे जहां से सी से जहां तक इसका सेक्शन लेना पड़ेगा फ्रॉम द पॉइंट सी, राइट, एक एट ए डिस्टेंस एक्स फ्रॉम हियर. लेकिन मुझे जहां पे आई हैव टू फाइंड आउट द रिएक्शंस एट डी, मुझे जहां पे डी में भी रिएक्शंस को लेना पड़ेगा, आई हैव टू टेक द रिएक्शंस एट द पॉइंट डी, देन आई विल टेक द मूवमेंट. ठीक है, फिर हम क्या कर सकते हैं, इसका मूवमेंट ले सकते हैं. यू अंडरस्टैंड दिस? तो इन रिएक्शंस का भी हमें मूवमेंट लेना पड़ेगा, तो रिएक्शंस हमें फाइंड आउट करने पड़ेंगे. तो आप कह सकते हैं कि दिस इज समवट टीडियस. तो अगर मैं इसका फ्रॉम बी से लेता हूं, सपोज इफ आई विल टेक इट फ्रॉम बी लाइक दिस, तो अगर मैं इसका बी से लूंगा, तो जे आपका जे हो गया, राइट, तो यू फॉरगेट अबाउट ए बी, वो मैंने ले लिया ए, सॉरी सी एंड डी. तो अगर मैं इस साइड से सी से लेता, तो मुझे ये रिएक्शंस को डी के ऊपर जो रिएक्शंस हैं वी हैव टू फाइंड आउट. तो बी के ऊपर लूंगा, तो ऑलरेडी जो बी के ऊपर लूंगा, तो जो आपका लोड था जहां पे ए के ऊपर, ये जहां पे लोड था, दिस इज पॉइंट ए, ये लोड डब्ल्यू है था इस पॉइंट के ऊपर, राइट. तो ये लोड क्या किया मैंने, इस लोड को मैंने क्या किया, ट्रांसफर किया फ्रॉम ए टू बी. तो जैसे ये मैंने आपको बताया, जहां पे ये लोड आ गया डब्ल्यू जहां पे, और एक आपका मूवमेंट क्रिएट हुआ इस पॉइंट के ऊपर डब्ल्यू एल, राइट, बिकॉज एल इज द जो ट्रांसफर मैंने करना था जहां से लेके जहां तक, इसका लेंथ कितना है एल, राइट, सो डब्ल्यू एल इज द मूवमेंट. यू अंडरस्टैंड दिस? तो मुझे इस साइड से लेना है, तो क्या करूंगा, आई विल टेक द सेक्शन फ्रॉम दिस एंड बी. तो एक आप सेक्शन से जहां पे ले लीजिए, और जहां से लेके जहां तक जो सेक्शन का डिस्टेंस है एक्स है, सो तो जो मूवमेंट आपका इस पॉइंट के ऊपर होगा वही मूवमेंट आपका इस पॉइंट के ऊपर होगा. सो यू कैन से मूवमेंट आपका जो होल मेंबर है उसके ऊपर यही होगा. तो ये आपका मूवमेंट क्या आएगा, तो बेंडिंग मूवमेंट ऑफ इक्वेशन अगर मुझे लिखनी है बीसी की, तो मूवमेंट क्या आएगा आपका, एम दिस इज इक्वल टू डब्ल्यू इन टू एल. यू अंडरस्टैंड दिस? मूवमेंट क्या होगा, डब्ल्यू इन टू एल, जहां पे साइन की देर इज नो इंपॉर्टेंस ऑफ द साइन, वेदर इट इज पॉजिटिव वेदर इट इज नेगेटिव. सो सिर्फ आप इसके मैग्नीट्यूड के ऊपर यू विल कंसंट्रेट ऑन द मैग्नीट्यूड. तो इसमें देखिए मूवमेंट क्या आएगा, डब्ल्यू इन टू एल, तो देयर फोर डो एम बाई डो डब्ल्यू दिस इज इक्वल टू एल. तो ये आपकी आपकी बेंडिंग मूवमेंट इक्वेशन मैंने निकाल ली. तो उसके बाद इसका स्ट्रेन एनर्जी का फार्मूला, अभी तो मैं इसकी वैल्यूज जहां पे रखता जा रहा हूं, आइदर यू कैन कैलकुलेट हियर, आप जहां पर भी कैलकुलेट करके और तीनों को ऐड कर सकते हैं, लेकिन अब मैं डायरेक्ट वहां पे करूंगा, तो आप ये चीजें नोट कर लीजिए. यू अंडरस्टैंड? तो अब मैंने इसका बीसी का भी आई हैव कैलकुलेटेड. अब आइए ये इस पॉइंट के ऊपर, पॉइंट नंबर इसको मिटा देते हैं, आप यू विल कम टू दिस पॉइंट, सो दिस यू राइट ऑन देयर, इसको आप लिख लीजिए, इसको मिटा देते हैं. नो जे आपका आ गया सी डी. अब देखिए जे आपका है सी डी, दिस इज योर सी डी, दिस पॉइंट इज सी एंड दिस पॉइंट इज डी, राइट. अब इस पॉइंट के ऊपर ये पॉइंट बी था सपोज, तो ऑलरेडी ये फोर्स आपकी डब्ल्यू है, राइट, ये फोर्स आपकी क्या है इसमें W है, और जहां पे एक कपल आपका डब्ल्यू एल है. अब देखिए इस फोर्स को मैं ट्रांसफर नहीं करूंगा, बट क्या करूंगा, इस फोर्स को मैं एक्सटेंड करूंगा. सो जहां पे ट्रांसफर फोर्स नहीं होगी बल्कि क्या होगी, जहां पे फोर्स आपकी एक्सटेंड होगी, बिकॉज दिस फोर्स इज पासिंग ऑलरेडी पासिंग थ्रू दिस पॉइंट सी.
So only I can extend here. Here I will not transfer. Transfer कहां पे होता है? When you have to transfer the force from one point to another point, and these two points are not lying in the lines, straight line, एक line के ऊपर नहीं होंगे, एक axis के ऊपर नहीं होंगे. At that point you have to transfer the force. But here this force is already passing through the point C. So simply I will extend it, and this is the force W. और जो मूवमेंट आपका इस पॉइंट के ऊपर होगा बी के ऊपर, वही मूवमेंट, क्योंकि एक पॉइंट के ऊपर होगा नहीं, जो मूवमेंट इस पॉइंट के ऊपर होगा वही मूवमेंट जहां पर होगा, वही मूवमेंट जहां पर हो गया, और वही मूवमेंट आपका जहां पे होगा. यू अंडरस्टैंड? यही मूवमेंट आपका जहां पे होगा. यू अंडरस्टैंड दिस W टू L? तो जहां पे मैंने फोर्स को ट्रांसफर नहीं किया, क्यों नहीं किया? बिकॉज दिस फोर्स इज ऑलरेडी पासिंग थ्रू द पॉइंट सी. ये जो आपकी फोर्स बी के ऊपर थी, ये अगर देखें तो जिस कोलिनियर है, जिस सेम लाइन के ऊपर है, तो ये फोर्स इज पासिंग थ्रू दिस. सो हेयर आई विल नॉट ट्रांसफर द फोर्स, यू कैन से. सो यू कैन से दैट ओनली आई विल एक्सटेंड द फोर्स. तो ये आपकी जब एक्सटेंड करेंगे, ये फोर्स लोड डब्ल्यू एट पॉइंट सी, और ये जो मूवमेंट जहां पे होगा सेम मूवमेंट इज जहां पे होगा, बिकॉज फ्रॉम हेयर टू हेयर अगर इसका डिस्टेंस देखिए एल है, तो डब्ल्यू एल जहां पर है, तो अगर जहां पे डब्ल्यू एल है तो जहां पर भी डब्ल्यू एल होगा. यू अंडरस्टैंड? तो ये आपको मिलेगा. अब आ जाइए इसके ऊपर, सिर्फ ओनली यू फॉरगेट दिस बी सी एंड ए वी. अब इसके ऊपर आएंगे. तो अब ये है कि बेंडिंग मूवमेंट इक्वेशन लिखना है हमें. तो बेंडिंग मूवमेंट इक्वेशन किसका लिखना है? सी डी का लिखना है, बिकॉज ए वी का भी हमने लिख लिया, बी सी का भी लिख लिया. नाउ आई हैव टू राइट द बेंडिंग मूवमेंट इक्वेशन ऑफ सी डी. अब देखिए बेंडिंग मूवमेंट इक्वेशन जहां पर भी मैं, आइदर आई कैन राइट द बेंडिंग मूवमेंट इक्वेशन फ्रॉम द पॉइंट सी, और आई कैन राइट द बेंडिंग मूवमेंट इक्वेशन फ्रॉम द पॉइंट डी. यू अंडरस्टैंड? मैं बेंडिंग मूवमेंट इक्वेशन सी से भी लिख सकता हूं और डी से भी लिख सकता हूं. Suppose first I will consider the bending moment equation from C. तो मैं C से इसकी bending moment equation जो है consider करता हूं. तो क्या करेंगे? अगर मैं C से करूंगा तो मुझे क्या लेना पड़ेगा? एक section लेनी पड़ेगी. Suppose मैं ये section लेता हूं, this is your section, and this you can say this is at the distance x from the point C, right? तो अगर मैं C से लूंगा तो जो मेरा बेंडिंग मोमेंट M सी डी आएगा, क्या होगा? W इंटू एक्स और दूसरा ये माइनस डब्ल्यू एल, ये मूवमेंट, राइट? अगर मैं C से लेता हूं, इफ आई विल टेक फ्रॉम द पॉइंट C, सो दिस इज माई बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन, मीन्स W common x minus l. This is my bending moment equation. If I'll write from here, this is the one way. This is, you can say, that ye aapka ek tarika. Dusra, agar main point D se leta hun, suppose if I will write from the point D, agar mujhe point D se lena hai, to iska matlab hai ki mujhe point D ke upar reactions chahiye. You understand? पॉइंट डी के ऊपर रिएक्शंस चाहिए. अब देखिए पॉइंट डी क्या है? फिक्स एंड है. एंड इफ आई विल एक्सटेंड दिस फोर्स, आई विल नॉट ट्रांसफर दिस, आई विल एक्सटेंड दिस फोर्स. अगर मैं ये आपकी फोर्स है, ये एक्सटेंड करता हूं, तो ये फोर्स आपकी, आपको इस तरीके से भी ये फोर्स आपको मिलेगी, राइट? इफ आई विल एक्सटेंड द फोर्स, फोर्स इज लाइक दिस. अब मूवमेंट क्या होगा जहां पे? मूवमेंट जहां पे जीरो होगा, राइट? बिकॉज दिस इज द फिक्स एंड, ये आपका फिक्स एंड है. मैंने सिर्फ फोर्स को एक्सटेंड किया है, W फोर्स को एक्सटेंड किया है, ट्रांसफर नहीं किया. तो एक्सटेंड करने से क्या होगा? हमें सिर्फ फोर्स मिलेगा W, और जो हमारा मूवमेंट होगा वो क्या होगा? जीरो होगा. मूवमेंट आपका क्या होगा? जीरो होगा. फोर्स की जो डायरेक्शन होगी, दिस आई थिंक दिस इज, यस, दैट इज अपोजिट डायरेक्शन, बिकॉज इन ऑर्डर टू बैलेंस दिस फोर्स यू विल गेट द फोर्स लाइक दिस W.
So in order to balance this force, you will get this force W in the opposite direction. Movement you will not get here because I extend the force. I have not transferred the force at one point, because as I told you, only we can transfer the force from one point to another point. Jab wo different line ke upar ho, they are not collinear, you can say, right? So jo jo, because these two points both are lying on the same axis, right? So jahan pe already ye jo jahan pe force hogi, ye force already we can extend this. ये इसी पॉइंट के ऊपर भी सेम फोर्स होगी, तो आई एम जस्ट एक्सटेंडेड द फोर्स हियर। तो अगर मैं पॉइंट डी से लेता हूं, तो डी इज द फोर्स हियर। दीजिए आप ये जहां से ही लिख ले आप, तो ये आपका फोर्स है डब्ल्यू यहां पे। तो अगर जहां से लेता हूं मैं, जहां से ले लीजिए, तो ये डब्ल्यू है, तो जहां से ले लीजिए डी से ले लीजिए, तो डी से ये आपका क्या होगा, जो डिस्टेंस ऑफ सेक्शन का लेंगे वो डी से एक्स हो, यू अंडरस्टैंड। तो इस पॉइंट में जो बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन होगी एम सी डी, ये क्या होगी, डब्ल्यू इंटू एक्स। मैंने जैसे आपको बताया साइन इज नॉट सो इंपॉर्टेंट टू टेक, आप सीधा मैग्नीट्यूड लिखिए, राइट। सो एम सी डी दिस इज इक्वल टू डब्ल्यू इंटू एक्स। सो आइदर यू कैन डू with this way, or you can do with this way, right? So किसी भी तरीके से आप कर सकते हो। यहां पर डो एम बाई डब्ल्यू, डो डब्ल्यू निकालो, डो एम बाई डो डब्ल्यू, राइट। यहां पर डो एम बाई डब्ल्यू जहां से कैलकुलेट कर लो, या डो एम बाई डब्ल्यू जहां से कैलकुलेट कर लो, बट दिस इज अ सिंपल वन। तो मैं इसको सेकेंड जो आपका तरीका है वहां से कंसिडर करूंगा। ये आपकी बेंडिंग मूवमेंट की इक्वेशन आई, देयर फोर डो एम अपॉन डो डब्ल्यू दिस इज इक्वल टू एक्स। तो ये जो आपका बेंडिंग मूवमेंट इक्वेशन विद दिस द पार्शियल डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू डब्ल्यू मूवमेंट ऑफ द पार्शियल, ये इसकी वैल्यू आप नोट कर ले, तो ये आपका जहां पे आ गया, यू अंडरस्टैंड, ये आपका जहां पे आ गया। अब हमारा टोटल डिफ्लेक्शन वी हैव टू कैलकुलेट एट द पॉइंट ए। सो यू इसको आप लिख लीजिए, को मिटा देते हैं। सो डिफ्लेक्शन एट ए, अच्छा उसमें मैं एक पॉइंट आपको बोलना भूल गया, अगर जब मैं इसकी बात करूं पॉइंट बी के ऊपर, तो जहां पे आपने देखा ये एक्चुअल लोड भी था, जो कि इसके कारण डब्ल्यू एल्स के कारण तो आपको बेंडिंग मोमेंट मिलेगा, लेकिन ये एक्चुअल लोड के कारण आपको क्या मिलेगा, ये आपकी क्या है, ये आपका एक्चुअल लोड है, ये टेंशाइल फोर्स है इन द टेंशाइल डायरेक्शन, तो आपको क्या मिलेगा, यहां पे कंप्रेशन मिलेगा, सॉरी एक्सपेंशन होगी। तो इस पॉइंट के ऊपर क्या मिलेगा आपको, एक्सपेंशन में होगा। तो एक्सपेंशन का मतलब ये है कि ये अगर आपका बी पॉइंट है, तो सपोज ये आपका बी डैश जहां पे चलेगा, और साइमल्टेनियसली ऐसे ही आपका ए डैश भी चलेगा, तो आप कह सकते हैं एक्चुअल कंप्रेशन ड्यू टू दिस लोड डब्ल्यू यू विल गेट, ड्यू टू दिस लोड डब्ल्यू यू विल गेट द एक्चुअल एक्सपेंशन। और जैसे मैंने आपको बताया कि एक्चुअल कंप्रेशन है या एक्चुअल एक्सपेंशन है, दैट वी विल नॉट कंसिडर, बिकॉज इट्स वैल्यू इज वेरी स्मॉल as compare the value of the bending, as compare the value of the bend। तो इसकी हम value को नहीं लेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा मैं आपका या just forget to tell you, मैंने सिर्फ movements इसका निकाला था, लेकिन इसका भी हमें आएगा actual expansion आपको जहां पे होगा, right? तो जिसकी value आपको होती है W is equal to P into L upon A, means W into L upon A, that we can add here। जब टोटल डिफ्लेक्शन निकालेंगे इसकी, तो उसमें इसको हम ऐड कर सकते हैं, बट वी विल इग्नोर दिस, सो वी आर नॉट गोइंग टू कंसिडर दिस वैल्यू, यू अंडरस्टैंड। सो डिफ्लेक्शन एट पॉइंट ए, हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन एट पॉइंट ए, तो ये आ गया बेंडिंग और डिफ्लेक्शन ड्यू टू ए बी प्लस डिफ्लेक्शन ड्यू टू बी सी प्लस डिफ्लेक्शन ड्यू टू सी डी, राइट। ये तीनों की डिफ्लेक्शन जो होगी वो हमारी क्या होगी, टोटल डिफ्लेक्शन ऑफ, तो मैं ऐसे लिखूंगा बेंडिंग ऑफ
AB. So bending due to BC plus bending due to C, right? तो लिखिए bending due to AB. What is this? इसकी क्या value थी? अब तो integration of AB क्या आया था आपका? W into X. ये आपका था W into X. What is dou M by dou W? This is M. dou M by W क्या था? Into X. Right? M into dou M by W into DX upon EI. Right? This is for the AB. प्लस तो इसमें जो आपकी इंटीग्रेशन लिमिट होगी जीरो से एल बिकॉज एक्स वी आर टेकिंग फ्रॉम हियर एक्स इज जीरो एंड दिस इज लेंथ इज एल. अब बेंडिंग ड्यू टू बीसी. अब ये बीसी की बात करें अगर हम तो क्या है मूमेंट क्या आएगा इसका डब्ल्यू इंटू एल. दिस इज डब्ल्यू इंटू एल. डो एम बाई डब्ल्यू क्या था एल इंटू डी एक्स अपॉन ई आई जीरो से एल. राइट. और अगर मैं सी डी की बात करूं तो एम क्या था जहां पे डब्ल्यू इंटू एक्स जे भी जीरो से एल डब्ल्यू इंटू एक्स into dou m by w x into dx upon e i. आप इसको इंटीग्रेट करो एंड यू विल गेट द वैल्यू ऑफ दिस. तो जहां पे डायरेक्टली लिख देंगे इसका ये क्या आएगा w l q upon e i. दिस इज x square upon e i. तो इंटीग्रेशन क्या होगी क्या होगा कब w l q upon 3 e i पहले का दूसरे का प्लस W L L स्क्वायर जे भी L होगा जब लिमिट पुट करेंगे जे भी L क्यूब अपॉन E I प्लस जे भी सेम होगा W L क्यूब W L क्यूब अपॉन 3EI. You understand? So 3EI LCM ले लो WL cube five WL cube upon 3EI. So this is reflection is five WL cube upon 3EI. So this is the deflection of the point A. So this is the deflection of the point A. Right? So this I have considered here one member, two members frame and three members frame. I will take more problems of this. Right? So aaj thoda sa time ho gaya. तो कल भी सेम इसी के हम डिफरेंट इसकी एक दो प्रॉब्लम्स और लेंगे सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड द क्लियर कट कंसेप्ट ऑफ द फ्रेम हियर. तो जहां तक आई थिंक आपको क्लियर है कि किस तरीके से हम फोर्स को जिस भी पॉइंट के ऊपर हमें डिफ्लेक्शन फाइंड आउट करना है तो वहां पे पहले हमें क्या होना चाहिए वहां पे फोर्स होना चाहिए. राइट. तो इस केसेस में हमने क्या किया कि जैसे बी के ऊपर है तो आई हैव ट्रांसफर द फोर्स आइदर यू ट्रांसफर द फोर्स और यू एक्सटेंड द फोर्स दैट डिपेंड्स अपॉन द पोजीशन ऑफ द फोर्स एट वन पॉइंट एंड द पोजीशन ऑफ द फोर्स विद रिस्पेक्ट टू द अदर पॉइंट. जो भी आपका दूसरा पॉइंट होगा उसके साथ इसकी पोजीशन या स्टेटस ऑफ द फोर्स क्या है उस पॉइंट के साथ. सो आई थिंक दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट लेक्चर. इसलिए मैं इसके एक लेक्चर और आपको इसका दूंगा. इसमें एक दो और कोई टाइप की डिफरेंट टाइप की कोई प्रॉब्लम्स देखेंगे
so that you must have a clear cut concept of this, right? So thank you very much. So next, jo tomorrow, iska wo ek lecture aapko aur bana ke denge, right? Thank you very much.